Oh, it's beautiful. My खरबूजा पेड़ is बहुत अच्छा फरिंग. Wow, this is खरबूजा. Very looking beautiful. Wow, खरबूजा. Wow, my बगीचा is very beautiful. I am sitting. रखवाली करिंग बगीचा. वाओ, कितना अच्छा बगीचा होती. ब्यूटीफुल आम फरिंग. वाओ, शाबाश बेटा, वाओ, मैंगोस. वाओ, बड़ा स्वीट होती. वाओ, मैंगोस एकदम ब्यूटीफुल, सुंदर लगती, सूंघती है भी. वाह, वाओ, अंग्रेज बैठी होती. एक्सक्यूज मी अंकल, व्हाट इज दिस? क्या होती? दिस इज खरबूजा होती. खरबूजा होती? हाँ, खरबूजा होती. क्या होती खरबूजा? पेल्टिंग. पेल्टिंग व्हाट इज पेल्टिंग? हाँ, पेल्टिंग मतलब पेट भरती. पेट भरती. हाँ, तू कहाँ से आती? हम अफ्रीका से आती. अफ्रीका से आती तभी तू साला हमको काला जामुन दिखती. अंकल हमको खरबूजा देती. खरबूजा भी तुमको ऐसा प्लान पेलती ना तो सही क्या करेगी? प्लाइंग का होती? प्लाइंग भी चप्पल से पालती. चप्पल से? यस. अंकल ये आपका ड्रेस बहुत अच्छा लगती. तो मेरा ड्रेस अच्छा लगती तो हमें अमेरिका से. हाँ. वो ब्यूटीफुल लगती एकदम, हमको देती. अब तुम मुझे परेशान नहीं करती, नहीं तो तुमको हम चप्पल से पेलती.